नमस्कार, आप देख रहे हैं अनादी टीवी। मैं हूं आपके साथ अभिषेक भट्टाचार्य। नजर डालेंगे इस वक्त की पहली अपडेट पर। देहरादून से आपको खबर बता रहे हैं, जानकारी मिल रही है आज मुख्यमंत्री धामी के कार्यक्रमों को लेकर। बताया जा रहा है कि आज समुदाय केंद्रित एक मॉक ड्रिल में शामिल होंगे मुख्यमंत्री। आपदा प्रबंधन प्राधिकरण भी जाएंगे मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी। और क्योंकि नैनीताल में राष्ट्रीय खेलों का समापन भी है, तो इस समापन अवसर पर भी पहुंचेंगे। सीएम समापन की तैयारियों को लेकर जायजा लेंगे। समापन समारोह में आपको बता दें, देश के गृह मंत्री अमित शाह शामिल होने जा रहे हैं। अब ऐसे में समापन समारोह को लेकर जोर शोर से तैयारियां चल रही है। आज उन्हीं तैयारियों को का जाकर मुख्यमंत्री धामी खुद निरीक्षण करेंगे।